बेरोजगारी और अब ये पेट्रोल की महामारी। सरकार को जवाब देना होगा और इसी टीवी चैनल पर सरकार को जवाब देना होगा। सरकार चुप क्यों बैठी है? जवाब दे सरकार। मजा नहीं आ रहा है। पेटीएम पर 5,000 रुपए प्राप्त हुए। हाँ, हर बार जरूरी नहीं है कि सरकार को ही जवाब देना होगा। सरकार क्यों जवाब देगी? तो और सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ गई कि पाकिस्तान में हुआ हमला। बंद करो, हाथ जोड़ के